बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुल्तान इन्फो फैमिली यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो फुल इंफॉर्मेटिव है। इसमें मैं आपको इलेक्ट्रिक रूम हीटर बनाना सिखाऊंगा इंशाल्लाह, या रूम हीटर बना के दिखाऊंगा। इससे पहले जो मेरे दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं उनसे गुजारिश है मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो फुल वॉच करें, लाइक करें और शेयर करें। तो ये मेरे पास रूम इलेक्ट्रिक हीटर है, ये आप देख सकते हैं। जैसे आजकल ठंड आ गई है तो इसकी ज़रूरत माशाल्लाह है। तो इसका ये राड टूटा हुआ है, इसको मैं रिपेयर करूँगा। तो ये नहायत ही आसान है रिपेयर करना, कोई मुश्किल नहीं है। ये मैं आपको रिपेयर करके दिखाऊँगा। तो इसका जो रॉड है, ये रॉड मैंने मार्केट से परचेज़ किया है। ये रॉड हम इंशाल्लाह तब्दील करेंगे। ये है ट्यूबलर रूम हीटर रॉड। तो इसके पहले मैं अनबॉक्स करूँगा इस रॉड को। ये हमारा रॉड है, ठीक है। इसके ऊपर एलिमेंट ऐसे गोल शक्ल में होता है लगा हुआ। जब इसको सप्लाई मिलती है ये ऑन हो जाती है, इसकी जो वायर है वो रेड हो जाती है, उससे हमें हीट मिलती है। तो ये देख सकते हैं इसके ऊपर ये लगी हुई जाली, इस जाली के कोई पेज नहीं होते, इसके सिर्फ ऐसे बीच में गई हुई होती है। इसका हम ऐसे बाहर खींचेंगे ये बाहर निकल आएगी। ये हमारी जाली बाहर आ गई। उसके बाद ये हमारी शीट लगी हुई है, इस शीट के ऊपर ये रॉड लगा हुआ है। ये आप देख सकते हैं साइडों के ऊपर लोहे की पतरियां लगी हुई हैं, इस पतरी को भैया हमारा रॉड लगा हुआ है। ये हम रॉड तब्दील करेंगे, इसको भी हम बाहर निकाल देंगे, ये भी बाहर आ जाएगी इजीली। ये देखें ऐसे ये बाहर आ गई है, ठीक है। अब इसके ना आवाज भी जरा क्लोज ले आए। ये आप देख सकते हैं ये साइडों के ऊपर पेज लगे हुए हैं, ये वाले पेज। इसको हम खोलेंगे, इस पेज को। ये हमारा पेज खुल गया। अब हमारे एक तरफ से रॉड फ्री हो चुका है जो टूटा हुआ है। अब हम इसकी दूसरी साइड से ये पेज खोलेंगे। अब ये देख सकते हैं ये मैंने पुराना रॉड निकाल दिया है, इसमें मैं नया रॉड लगाऊंगा। तो इसको पहले मैं साफ करूंगा इस जगह पतरी को अच्छी तरह। ये वाला हीटर बिल्कुल सेफ है, इसको आप अपने रूम में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसके साथ आपका हाथ हाथ टच नहीं होना चाहिए। अब ये हमारे पास रॉड आ चुका है, इसके साइड में इसके पेज लगे हुए हैं, वो खोलूंगा मैं, बल्कि वो खुले ही पड़े हैं तकरीबन। अब ये रॉड मैंने आपको लगा के दिखाऊंगा, ये नहायत आसान है लगाना, बिल्कुल बिल्कुल परेशान की जरूरत नहीं है। अब ऐसे रॉड हम पतरी के ऊपर रखेंगे, पहले इसका एक साइड पे पेज लगा लेंगे। इस पेज को आप फ्लैट पेज के साथ टाइट कर सकते हैं, या आप इसको टेस्ट के साथ भी टाइट कर सकते हैं, ये कोई मुश्किल नहीं है। अब इसकी एक साइड हमने टाइट कर दी है, और जब आप टाइट करेंगे कोशिश करनी इसके अंदर लूजेस ना हो, ये फुल टाइट हो। अब इसकी ये दूसरी साइड है, इसका पेज मेरे पास मौजूद है। वैसे भी आपको जरा क्लोज करके दिखाएंगे, इसके पेज में लगा रहा हूँ, ये इसका पेज लगा रहा हूँ मैं आपके सामने। अब ये देखें ये मैंने नया रॉड लगा दिया है, नहायत आसान, बिल्कुल सिंपल, कोई लगाना मुश्किल नहीं है। अब इसको मैंने एहतियात के साथ इसके अंदर लगाना है। ये इसके पीछे 220 वायर्स लगी हुई हैं, जो इसको सप्लाई मिलती है हमारा रॉड ऑन हो जाता है। इसकी पहले हम ये ऊपर वाली साइड इसके अंदर देंगे इस तरह। ये जो किनारे बने हुए ना किनारे, ये इसके ऊपर आएंगे, ठीक है। इसको ऐसे हम अंदर देंगे ऊपर के बाद ऑटोमेटिक नीचे खुद ब खुद ये लग जाएगी। ये देखें ये फिक्स हो गया बेहतरीन। अब हमें उसकी जाली लगानी है। ये जाली के ये तार बाहर निकली हुई हैं, ये सुराख हैं, इसके अंदर हम लगा देंगे ऐसे आराम के साथ। एक मिनट, ये देख सकते हैं ये मैंने इसके ऊपर जाली लगा दी है। आपने जाली को अच्छी तरह बिठा देना है,
ये बैठ गई जाली। इसकी मैंने ये जाली लगा दी है, ठीक है। तो जब आप ये हीटर ऑन करते हैं, इसमें सेफ्टी ये यूज़ करनी है, आप इसके अंदर उँगली नहीं देनी। इसको आपने ऐसे रख के ऐसे बाहर से आपने आपने जो भी है बॉडी का हिस्सा है, जो भी आप सेकना चाहते हैं वो सेक सकते हैं। तो अभी मैं चला के दिखाऊँगा, ठीक है। इसका ये शू लगा हुआ है 3 पिन शू। तो मेरे पास 2 पिन सॉकेट है छोटे वाली, मैं ये शू खोलूँगा, खोलने के बाद इसको मैं लगाऊँगा। इसको ना बड़ा शू लगा हुआ था, तो मेरे पास छोटी सॉकेट है इसलिए मैंने शू उतारा है। लेकिन जब आपने इसको चलाना है हीटर को, तो आपने 3 पिन शू लगाना है अच्छे वाला, और जो आगे है पावर प्लग वो भी अच्छे वाला लगाओ, क्योंकि ये तकरीबन 5 से 6 एम्पीयर लेता है। इसका ना इलेक्ट्रिक लोड बहुत ज़्यादा है। तो ये मैं सिर्फ़ आपको चेक कराने के लिए लगा रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, और कोई मसला नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी इसके मैंने बटन ऑन कर दिया है। ये अभी देखेंगे ये हमारा रोशन हो जाएगा, लाल हो जाएगा, और बेहतरीन ये हमारा हीटर तैयार हो चुका है पड़ा। तो जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं, उनसे गुजारिश है वो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो वॉच करें, लाइक करें। जब आप इसको चलाएँगे, ये न्यू रॉड है, इसमें से हल्का सा धुआँ निकलेगा, अब आपने परेशान नहीं होना। ये अभी चलेगा, आप देखेंगे माशाल्लाह, ये जैसे हमने इसको ऑन किया यहाँ से हीट आना शुरू हो गई है। ये वैद भैया को चेक करवाएँगे। इसकी वायर थोड़ी-सी बारीक होती है, थोड़ा-सा टाइम लेती है रोशन होने में। जब एक दफ़ा ये ऑन हो जाएगा, एक दफ़ा ये चल जाएगा, तो इंशाल्लाह ये फिर जैसे आप इसका बटन लगाएँगे, ये फ़ौरन इंशाल्लाह ये इसका रॉड रेड हो जाएगा। ये हमारा रॉड फुल रेड हो चुका है, और माशाल्लाह अच्छी खासी हीट भी आ रही है। मैं रूम की लाइट बंद करके आपको दिखाता हूँ, इसकी जो है, अब ये देखें आप, ये हमारा बेहतरीन हीटर बन चुका है। तो जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं, उनसे गुज़ारिश है मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो फुल वॉच करें, लाइक करें, शेयर करें। बहुत मेहरबानी, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।